ओके दोस्तों, तो आज के इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास मोटो 60 फ्यूजन 5G स्मार्टफोन है और उसमें इनकमिंग कॉल आता है तो फुल स्क्रीन पर दिखाई नहीं देता है, आपको पता नहीं चल पाता है। सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए, ऐप्स करके एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा तो इस पर क्लिक करें। ऊपर में ऐप मैनेजमेंट, आपके फ़ोन में ऐप मैनेजर या मैनेज ऐप लिस्ट के नाम से आ सकता है तो इस पर क्लिक करें। फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए और फ़ोन या डायलर एप्लीकेशन को ढूंढकर उस पर क्लिक करें। कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। स्टोरेज यूसेज पे फिर क्लिक करें और क्लियर कैच पे क्लिक करने के बाद बैक आइए और परमिशंस पे क्लिक करिए। और दोस्तों यहाँ पर चेक करिए, अगर कोई परमिशन डोंट अलाउ हो रखा है तो उसे जो है वो अलाउ करिए। सारे परमिशंस को आपको अलाउ करके रखना है। फिर बैक आएँ और मैनेज नोटिफिकेशंस पे क्लिक करिए। अलाउ नोटिफिकेशंस यहाँ पे बंद है तो इसे जो है वो चालू करिए। चेकबॉक्स को फिल करिए। रिंग एंड वाइब्रेट के ऑप्शंस यहाँ पे ऑफ है तो इसे भी जो है वो ऑन करिए। ये सारी सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों जब भी इनकमिंग कॉल आएगी तो वो फुल स्क्रीन पर दिखाई देने लगेगा और आपको पता चल जाएगा।